जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। डेरा इस्माइल खान में सैलाब के बाद ट्रक समेत डूबने वाला बच्चा हैरत अंगेज तौर पर जिंदा सलामत मिल गया। जी हाँ, बच्चे को 4 रोज बाद एक दरख्त से तलाश कर लिया गया है। जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। डेरा इस्माइल खान में सैलाब के बाद ट्रक समेत डूबने वाला बच्चा हैरत अंगेज तौर पर जिंदा सलामत मिल गया और बच्चे को 4 रोज बाद एक दरख्त से तलाश कर लिया गया है। फुटेज भी आप देख सकते हैं। डेरा इस्माइल खान में सैलाब के बाद ट्रक समेत डूबने वाला बच्चा हैरत अंगेज तौर पर जिंदा सलामत मिल गया। बच्चे को 4 रोज बाद एक दरख्त से तलाश कर लिया गया।